इस्लामिक आतंकवाद मुर्दाबाद। एक एक करके चुन चुन कर जैसे मिलिटेंटों के द्वारा खत्म किया जा रहा है। जैसे पहले कश्मीर में और अब किश्तवाड़ में आपने देखा भाजपा के सचिव भाई अनिल पहाड़ जी और उनके भाई को कैसे एक निर्मम हत्या उनकी की गई उनके घर के बिल्कुल पास। मुझे ये लगता है कि भारतीय जनता पार्टी का जिस तरह से काम पूरे देश भर में और कश्मीर में भी बढ़ रहा है उससे एंटी नेशनल लोग बुखला चुके हैं। और मैं मोदी जी से ये आग्रह करता हूँ कि बातचीत की भाषा को बंद करें और सीधे आर पार की जंग एक बार हो जाने दीजिए। एक एक कर मरने से अच्छा है एक बार हम सभी कुर्बानी देने को तैयार हैं। भारत माता की जय। जिस तरह से उनको पहले भी थ्रेट मैं ये कहना चाहूंगा, मैं ज्यादा इस विषय में नहीं जानता हूँ, हो सकता है कहीं ना कहीं एजेंसीज की तरफ से भी चूक रही हो, लेकिन मैं गृह मंत्रालय से भी यही आग्रह करूंगा कि जो भाजपा के कार्यकर्ता विषम परिस्थितियों में काम कर रहे हैं उनकी जो सुरक्षा है उसको पुख्ता किया जाए और ऐसे लोगों को चुन चुन कर खत्म किया जाए और पाकिस्तान को भी मुंहतोड़ जवाब लेकिन सीधी आर पार की जंग के माध्यम से दिया जाए। डोगरा संगठन प्रेसिडेंट, जैसा कि आप सब जानते हैं, कल अनिल परिहार जी को गोली मार दी गई और उनके भाई को गोली मार दी गई। इसकी हम कड़ी निंदा करते हैं और आज हमारे सभी हिंदू भाइयों ने आज इकट्ठा होकर जानीपुर कॉलोनी में, आज जानीपुर मेन स्टाफ में आज इकट्ठा होकर इस भाईचारे का एक मैसेज दिया है। आज हमारे मुस्लिम भाई भी हमारे साथ आए हैं और ये तो इस स्थिति को हम सबको इकट्ठे होकर एक सामना करना पड़ेगा। ये काफी दुख घटना घटी है, लेकिन हमें अपना हिंदू मुस्लिम जो भाईचारा है वो बना के रखना है, क्योंकि कुछ शरारती तत्व हमें लड़ाना चाहते हैं आपस में। और जो भी जिनकी भी ये नाकामी है, ये पुलिस की जो नाकामी है, इसको जितना भी स्टाफ है वहां पे जो था उसको सस्पेंड कर दिया जाना चाहिए। यही हमारी मांग है, डोगरा संगठन की ये मांग है। और हम ये गवर्नर साहब से अपील करते हैं कि पाकिस्तान को इसका मुंह तोड़ जवाब देना चाहिए और यही है कि अपने जो हिंदू मुस्लिम है वो आपस में भाईचारा बना के रखे। डोगरा संगठन यही चाहता है।